तो अस्सलाम वालेकुम मेरे शौकीन भाइयों। आज हम बना रहे हैं एक सादा सा सिंपल रोटी कबूतरों के लिए। सही है। वो भाई हमारे जो बादाम पिस्ता अखरोट वग़ैरह वो अफोर्ड नहीं कर सकते, तो उनके लिए एक घरेलू और अच्छी रिज़ल्टेड रोटी बनाने का तरीका आज हम दिखाने जा रहे हैं। सही है। तो सबसे पहले हमने लेनी है क्या, सौंफ। सही है। सौंफ लेनी है 1 चम्मच सौंफ। इसको अच्छी तरह से हम पीस लेंगे। सही है। बिस्मिल्लाह। असल में सौंफ हम इसलिए डालते हैं कि इससे इनकी हज़म जो है ना वो ख़राब नहीं होती है, तो बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट देते हैं। कबूतरों के हज़म ख़राब नहीं हो देते। ये हो गया जो है ना पाउडर हो गया। सही है। अच्छी तरह से इनका पाउडर बनानी है। तो इसी को अभी हम उठाते हैं इससे। इसके बाद एक और आइटम डाल लेते हैं, उसको भी अच्छी तरह पीस लेते हैं। फिर उसी के बाद जो है ना आपको इंशाल्लाह ये सारा वीडियो डिटेल के साथ हम बना रहे हैं। सही है। अब सौंफ के बाद हम डाल लेते हैं लौंग। सही है। ये तरीक़ेकार जो है ना 40 कबूतरों का है। लौंग डालनी है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 और ये हो गया 20। ये कबूतर के हिसाब से एक दाना डालनी है। सही है। तो इसी के अलावा हम 4 और डाल लेते हैं। सही है। अभी इसी को भी अच्छा तरह पीस लेते हैं। तो अब इसी को भी अच्छी तरह पीस लेते हैं। सही है। इसी का भी पाउडर बनाना है। ये सारी चीज़ें हर घर में मौजूद होते हैं, कई बाज़ार को जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ते आप लोगों को। स्पेशली ये उन भाइयों के लिए है जो वो ड्राई फ्रूट वग़ैरह इन चीज़ों को अफोर्ड नहीं कर सकते। तो इंशाल्लाह इससे कबूतर गर्म भी रह जाते, उनकी स्पीड और उनको जो है ना बीमारी लकवा वग़ैरह इन चीज़ों से भी इंशाल्लाह महफूज हो के। इनका भी पाउडर बना लिया। सही है। अभी इसी को भी उठा लेते हैं। इसी को भी इनसे हटा के एक और ये भी हटा के इनसे। अभी इसी के बाद हम इसी में डाल लेते हैं 1 चम्मच काली मिर्च। सही है। 1 चम्मच, वो भी पाउडर। सही। पाउडर 1 चम्मच काली मिर्च। ये 40 कबूतरों के लिए है। सही है। अगर आपके पास 80 हो तो फिर आप 2 चम्मच ले सकते हो, या आपके साथ 70 कबूतर हो तो आप 1.5 चम्मच ले सकते हो। तो चलो अभी हम बनाने जा रहे हैं किस तरह। अभी इसी को बना लेते हैं। सही है। तो सबसे पहले हमें लेनी है एक बर्तन सा जिसमें हम
इनको सारी चीज़ों को इकट्ठा कर लेते हैं। सही है, तो 1 गिलास मैंने लिया आटा। सही है, उसी के बाद हम इसी में वही चीज़ें डाल लेते हैं। ये हो गया हमारे साथ, ये है लौंग। सही है, ये भी इसी के साथ हो गया। उसी के बाद हम लेते हैं सौंफ, वो भी डाल दिया। और उसके बाद हम लेते हैं काली मिर्च पाउडर 1 चम्मच। सही है, ये भी इनके साथ ऐड हो गया। तो इसी के बाद हम लेते हैं ज़ैतून का तेल। सही है, किस चीज़ की? ज़ैतून का तेल। अगर वो भाई वो बंदे जिसी के पास ज़ैतून का तेल ना हो तो वो सरसों का तेल भी ले सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल के साथ इसी तरह करनी है आप लोगों को कि उसी में आप मतलब आप 40 कबूतरों को बना लेते हैं तो आपने लेनी है आधा कप सरसों का तेल और उसी में आपको डालनी है 1 अदद लहसुन। सही है, और 50 ग्राम अदरक। इन दोनों चीज़ों को पीस करके उसी तेल में जो है ना अच्छी तरह पका के कि वो बिल्कुल उसी में पक जाए। उसी के बाद उसी से वो जो है ना उठा के और आप इसी में डाल लें। सही है, तो अभी हम डाल लेते हैं ज़ैतून तेल। ज़ैतून तेल असल में ख़ुद ही गर्म होते हैं, तो इसलिए हम इसी में वो लहसुन वग़ैरह ये चीज़ें नहीं डाल लेते हैं। सही है, ये उन भाइयों के लिए जिनके पास ज़ैतून का तेल ना हो, मतलब वो सरसों का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हम डाल लेते हैं इसी में तकरीबन आधा कप ज़ैतून का तेल। ये हो गया ज़ैतून का तेल। सही है, ज़ैतून का तेल भी डाल लिया। तो अभी हम इससे पेड़ा बनानी है। सही है, अब इसी में हम पानी डाल लेते हैं। अगर किसी भाई के साथ दूध हो, दूध भी डाल सकते हैं। अच्छी बात यह है अगर आपके साथ दूध है तो दूध में जो है ना फिर ज़ाफ़रान भी होना चाहिए। अगर ज़ाफ़रानों को आप दूध में जो है ना उबाल करके और इसी में मिक्स करके और इसी पेड़े में डाल लें तो बहुत ही अच्छा होगा। तो अक्सर हमारे भाई जो है ना वो ज़ाफ़रान वग़ैरह ये चीज़ अफोर्ड नहीं कर सकते, तो इसलिए आप इसी में जो है ना पानी डाल लेते हैं। तो अभी हम इसी में पानी डाल लेते हैं। तो अभी इनको हम इससे पेड़ा बना लेते हैं। सबसे पहले ये ज़ैतून का तेल इसी में अच्छी तरह मिक्स कर ले। तो अभी हम इसी में डाल लेंगे पानी। सही है, थोड़ा थोड़ा पानी डालनी है, ऐसे नहीं कि आपसे पानी जो है ना ज़्यादा हो जाए। तो माशाल्लाह ये बन गया हमारा पेड़ा इससे। सही है, तो अभी हम इनको पकाते। सही है, पराठे को बना लेते हैं। अभी ये हो गया हमारा पेड़ा बन गया माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त। तो इंशाल्लाह इनका अभी हम आपको रिज़ल्ट भी दिखा लेते हैं और इंशाल्लाह जो वो ड्राई फ्रूट वाला पराठा जो बनते हैं उसी का भी हम वीडियो बना के डिटेल से वो भी आपके साथ जो है ना शेयर करवा लेते हैं। ये स्पेशली उन भाइयों के लिए है जो ड्राई फ्रूट वग़ैरह अफोर्ड नहीं कर सकते। तो ये सारी चीज़ें जो भी मैंने बताया ये हर घर में मौजूद होते हैं। तो इंशाल्लाह इसी तरह इंफॉर्मेशन वीडियोस जितने भी होते हैं कबूतरों के मुताबिक तो हम कोशिश कर लेंगे कि हम बना लें और आप भाइयों के साथ शेयर कर लें। तो चलो आइए अभी इनसे पराठा बना लेते हैं। तो अभी हम बना लेते हैं
पराठे को। सही है, पराठा जो है ना अभी हमने यही चूल्हे पर डाल दिया और इंशाल्लाह इसी को इस तरह नहीं पकानी है कि आप बिल्कुल इसी को जो है ना सुर्ख कर दे, लाल कर दे, नहीं, बस हल्की सी आग पर और नीम बहुत होना चाहिए। सही है कि ना ज़्यादा पक जाए और ना कच्चा रह जाए, इसी तरह इसी को पकाना है। तो देखिए हमारे साथ इंशाल्लाह जितना प्रोसेस है इनका वो सारा आपके साथ हम शेयर करवाने जा रहे हैं। तो यही तरीक़ाकार है पराठे बनाने का। स्पेशली उन भाइयों के लिए मैं बार बार यही बात पूछना चाहता हूँ कि उन भाइयों के लिए जो भाई अफोर्ड नहीं कर सकते ड्राई फ्रूट वग़ैरह, तो ये भी एक अच्छी तरीका है और इंशाल्लाह आप चेक कर ले, फिर देख ले किस तरह रिज़ल्ट देते हैं आपको। तो माशाल्लाह भाई पराठा बन गया और ये हमारे उड़ने वाले कबूतर है, अभी इनको खिला लेते हैं। सही है, माशाल्लाह अभी इसको हम पीस पीस करके और इनको डाल लेते हैं। ये सारे कबूतर अभी इनका इंतज़ार कर लेते और बहुत ही शौक़ से इनको खा लेते हैं। सही है, तो चलो अभी इनको पीस करके फिर आपके साथ जो है ना ये डिटेल वीडियो इंशाल्लाह शेयर कर लेंगे। तो अभी हम इनको अच्छी तरह से पीस करके इनको खिलाते हैं। सही है, पराठे को बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, इसी तरह होना चाहिए। सही है, ये आप देख सकते हो अंदर की तरफ मतलब नीम पका हुआ पराठा। सही है, माशाल्लाह बहुत ही अच्छा स्मेल करता है, ज़बरदस्त। तो इंशाल्लाह ये भी अभी कबूतर इनको बहुत ही शौक़ से खा लेंगे। अभी इनका सब्र नहीं होते, देख कबूतर आ गए। तो माशाल्लाह कबूतरों के लिए पराठा बनाए और कबूतर जो है ना वो भी अब कह रहे हैं कि चलो दे दो ना। तो देख सकते हैं हमारे कबूतर, ये हमारे उड़ने वाले कबूतर है। सही है, देख लो भाई, शौक़ कर लो इनका। माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छी क्वालिटी का कबूतर है। तो फाइनली माशाल्लाह जो पराठा बनाया था उनका पीसेस बन गया। अभी इनको डाल लेते हैं ट्रे में और इन कबूतरों को रख लेते हैं। सही है, ये देखिए सारे इंतज़ार कर रहे हैं इन पराठे खाने की, माशाल्लाह। तो अभी हम इनको इन ट्रे में डाल लेते हैं। सही है, बिस्मिल्लाह, ये हो गया। तो चलो कबूतरों को रख लेते हैं। तो माशाल्लाह आप देख सकते सारे कबूतर इनको खाने लग गए। तो
कोशिश करें भाई चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबा लें कि इसी की तरह जितने भी वीडियोज़ इंफॉर्मेशन वीडियोज़ है आपके सामने आ जाए। तो इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता इसी तरह बना लेंगे। जितने मेडिसन वग़ैरह ये चीज़ें इनके लिए मुफीद है और इस्तेमाल करना ज़रूरी है, वो सारे आप लोगों के साथ शेयर करवा लेंगे इंशाअल्लाह।